गाइस ये बॉम्ब फायर कसौल का, ये सारे कैंप्स, और पीछे तो जानते ही होंगे आप लोग, मारू आरू। गाइस देख सकते हैं कितना बड़ा व्यू है। और हम लोग गाइस अपना कैंप दिखाते, आ जाओ कैंप दिखाते अपना। ये एक कैंप है गाइस, ये भैया हैं हमारे गौरव दयाल। कहाँ से हैं आप? मैं बुलंदशहर से हूँ। बुलंदशहर, बुलंदशहर से हैं भैया। मैम भी हैं इनकी वाइफ, बाकी इनको तो जानते हैं गाइस। और ये कैंप है आरू का, आरू और आरती का। और ये कैंप गाइस हमारा है। ये गाइस हटो हटो कैंप के अंदर गाइस, ये है कैंप के अंदर का व्यू। ये बैग्स रखे हैं गाइस, ये कैंप है। और इसके पीछे का ये बाथरूम। बाकी गाइस ये पीछे का है हमारे। आइए स्टे कीजिएगा गाइस। और ये देखिए आइस पड़ रही है वहाँ पे, स्नोफॉल हो रहा है गाइस पीछे, बहुत ही ज़्यादा ठंड है गाइस। और ये होटल है पीछे। और ये गाइस 105 मेरा है गाइस, और 104 आरू और आरती का। और ये 106 है प्रांजल और उसका क्या नाम, मनीषा। ये भैया हैं हमारे, और ये सर्वेंट भैया। चलते हैं, मिलते हैं अगली ब्लॉक में।